हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं लावा मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। तो जैसे ही सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ वॉल्यूम पर आ जाना है। अगर आपका वॉल्यूम कम रहेगा तो भी साउंड नहीं आता है। तो आपको करना क्या है, इनमें से जो भी कम है सबको आपको फुल कर देना है। तो देखिए यहाँ पर हमने फुल कर दिया। इस तरह आपको कर लेना है। फिर आपको यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन को डीएनडी मोड भी कहते हैं। तो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर अगर यह चालू रहेगा तो इसे बंद कर देना है। तो देखिए हमारे फ़ोन में पहले से ही बंद है। इतना चेक करने के बाद अब बैक आना है होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। कैसे रीस्टार्ट करेंगे, तो देखिए जो फ़ोन का पावर बटन है जिससे मोबाइल लॉक होती है, इस बटन को कुछ सेकंड तक दबाकर रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीस्टार्ट का। इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और जैसे ही फिर से क्लिक कर देंगे तो आपका फ़ोन अपने आप ही स्विच ऑफ होकर स्विच ऑन हो जाएगा। इससे आपका कुछ भी डिलीट नहीं होगा, जैसे कि फ़ोटो, वीडियो, कॉन्टैक्ट नंबर, कोई भी डाटा आपका डिलीट नहीं होगा और जो भी फ़ोन में प्रॉब्लम रहेगी सब ठीक हो जाएगी। और इतना करने के बाद आपके फ़ोन में साउंड आने लगेगा। और इसी के साथ अगर आपके फ़ोन में कोई नेटवर्क में प्रॉब्लम रहेगी तो सब भी सही हो जाएगी। तो इस तरह आप आसानी से ठीक कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।